आप अहीं हो और खुश की बात है आप आ गए और यहां फोन पर और दीरियू पर लोग जो कारिकरम सुने हैं हों खुशी हूँ बहुत और आप भी मेहनत करके इतना रात तक जाके और जो हमेशा हमारे साथ देते हो यहां से चलते हैं और वो शेर्शाइरी जो हम लोग सुनना भी चाते हैं तुम जब भी चान्द को देखो याद करना मुझे तुम जब भी चान्द को देखो याद करना मुझे यह सोच करना ही कि खुबशूरत है वो सितारों में बरकि ये सोच कर कि अकेला है वो भी अजारों के सुनना चाहती थी थी ना हाँ भी बहुत प्यारे थी यू कहने को तो हम बड़े खुश मिजदे ना यू कहने को तो हम बड़े खुश मिजदे रुला देती है कि आप खुब न कहा कि मेरे याद ना करने से आप नारास मत हुआ करो क्योंकि हालाद से हारी हुई लोग अक्षर खामोश रहा करते हैं एक उम्र से हम उसकी तमना में जिये हैं वो चांड जो आंगन में उतरता भी नहीं है दिल के वीराने में तेरी राद का बादी तरता भी नहीं और बरसता भी नहीं है माशाललह यही कहता हूँ कि हमें कब उनसे मुलाकात का वादा चाहा हमने कब उनसे मुलाकात का वादा चाहा दूर रहकर और भी जादा चाहा याद आते हुए याद आते हैं और भी सिद्दत से वो भुलाने का भुलाने का जब भी इरादा चाहा वो रूठा रहे मुझसे, मन्जूर है मुझको, यारो उसे समझाओ, मेरा शहर ना छोड़े तुझको, तुझको सोचा तो बहुत, पर लिखा कम, मैंने की तेरी तारीफ के काबिल मेरे अलफाज कहा वैसे तो तारीफ सिरफ अल्दा किसी वा किसी की तारीफ मुकम्मिज होई नहीं सकती कि उसे कमी नहीं है, इंसानों में कमी होती है, तो बहुत तो तारीफ के काबिल तो वो ही है, लेकिं ए कैया थी भाया नहीं के लिए छोड़ दो अब ये पर्दा, रुख से ये आंसर हटा कर तो देखो, कि हैं आज हम तुम नहीं गैर कोई, कि हैं आज हम तुम नहीं गैर कोई, हिजाब इस राद हटा कर तो देखो वाख अजबी जी तन्हा चांद को देखा होगा कोई याद तो आया होगा सब्द का शीशा छटका होगा याद ने कंकर भेका होगा सावन की भीगे खुश्बू सावन की भीगे खुश्बू ने सांसो को सुलगाया होगा वाख वाख बहुत अच्छा है कल चोद्वी का चांद था शबर रहा सर्दा पेरा कुछ ने कहा चांद है ये कुछ ने कहा तेहरा पेरा हम भी वहाँ माजूद थे हमसे भी वो सुचा चिये हम चुप रहे हम हस दिये मन्जूर का परदा तेरा है तो यूँ ही मैने हस दिया यहाँ पर ना मिलते ना बिच्छरने का गम होता ना मिलते ना बिच्छरने का गम होता ना पास हम होते ना दूर तुम होते चांद की एक बार सजा क्यों नहीं देते साहत की एक बार सजा क्यों नहीं देते जिन्दा हूं तो मरताने की दुआ क्यों नहीं देते बदकिस्मत पे आके रुख गई बदकिस्मत पे आके रुख गई वरना कोई कसर ना छोड़ी तुम्हें चाहने में जिस तरह मैंने तुम्हें अपना बना रखा है सोचते होंगे यही बात ना जाने किसमें तुम निया जख्म लगाओ तुम्हें इस से क्या भरने वाले हैं अभी जख्म पुराने किसमें तो दर्दवाली ज़रा से ये भी सुनलो मेरा हम तो बिछडे थे हम तो बिछडे थे तुम्हारे अपने याद दिलाने के लिए हम तो बिछडे थे तुम्हें अपना याद दिलाने के लिए मगर तुमने तो हमारी बिना जीने ही सीख लिया आज पिर दिन बार कुछ आंसू पलकों पे रहेंगे रात पिर खौब में उसको बिछ़गते हुए देखा है जब तुमने बिछ़णे के बाद किया तो मैंने ये कहना चाता हूँ आपसे कि मिलके बिछ़णे यानि कि मिलकी मिलके बिछ़णा दस्तूर है जिन्दगी का मिलके बिछ़णा दस्तूर है जिन्दगी का एक यही किस्सा मशूर है जिन्दगी का बीते हुए पल, बीते हुए पल कभी लोट कर नहीं आते यही सबसे बड़ा कसूर है जिन्दगी का क्या हुँ, क्या हुँ, बहुत अच्छा बिच्छने पे लिक्षियत बहुत अच्छा लिगता है दुनिया तो एक सेरा है सेरा का मतलब देजर्ट यानी बुष्पाइन दिसकुषेती है दुनिया तो एक सेरा है, बिच्छे गजो मिला है गर्सो बरस रहा है, आखिर को फिर गिला है वाह वाह देबी जी, एक आखिरी मैं कहूं, एक आखिरी आप कह देना में तभी नमी लाती है, जब आपको ये अहसास हो, जब आपको ये अहसास हो कि आप यूँ यादों को दुबारा नहीं जी सकते मुझे दिल कहता है, एक आखिर कह दूँ आप वहाँ यादों का विखरना हुआ, मलबा ही तो है, जिस जगा इश्च ने बुनियाद मकाम रखी थी पहरे अच्छ है, बहुत बहुत अच्छ है, मुश्किल कहाँ था तरके तालू का फैसला, मुश्किल कहाँ था तरके तालू का फैसला, एद दिल सवाल मगर तेरी जिन्दगी पता यह दर्मियान एक और कहूं एक आप कहें तब खुश्बू तेरी मुझे महका जाती है तेरी हर बात मुझे बटा जाती है सास को बहुत देर लगती है आने में सास को बहुत देर लगती है आने में हर सास से पहले तेरी याद जो आजाती है भरनी का तो हर एक जखम बर ही जाएगा कैसे भरेगी वो जगा जहां तेरी कमी है